उम्मीद करता हूँ आप सब दोस्त खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला से दुआ है आप सब के लिए आसानियत तकसीम फरमाए। लास्ट वीडियो जो मैंने बनाई थी वो थी हमारा मिसफायर में मैंने आपको बताया कि कौन कौन सी चीज़ें ख़राब होती हैं, किन किन चीज़ों के ख़राब होने से आपकी गाड़ी वो मिसफायर करेगी और कौन कौन सी चीज़ें आपने चेक करवानी है। तो मुझे उम्मीद है कि वो वाली वीडियो आपने मुकम्मल देखी होगी। और कुछ लोग जो है वो मिसफायर को और बैकफायर को सेम समझते हैं, तो ये बिल्कुल सेम नहीं है। बैकफायर होने की सबसे चार बड़ी वजूहत हो सकती हैं, इससे ज़्यादा भी हो सकती हैं, लेकिन जो बहुत इम्पोर्टेंट है, जिनके इनके होने से आपकी गाड़ी मिसफायर कर सकती है, बैकफायर कर सकती है सॉरी, वो ये चार चीज़ें हैं। सबसे पहले नंबर पर स्पार्क प्लग। हमारा स्पार्क प्लग अगर ठीक नहीं होगा, स्पार्क प्लग पूरा शोला मुहैया नहीं करेगा, तो हमारा जो फ्यूल है, जो मिक्सचर है, वो पूरा कंप्रेसर चैम्बर के अंदर नहीं बर्न होगा, तो हमारी गाड़ी जो है वो बैक फायर करेगी। जैसे ही आप देख रहे हैं ये स्पार्क प्लग है, तो ये कंप्रेसर चैम्बर के अंदर अगर ये शोला पूरा मुहैया नहीं करेगा, जो इनटेक से आपका एयर फिल्म मिक्सचर आया होगा वो इधर कंप्रेसर चैम्बर के अंदर पूरा बर्न नहीं होगा, तो आपकी गाड़ी जो है वो बैक फायर करेगी। दूसरे नंबर पे हमारी रिच मिक्सचर। लास्ट वीडियो में मैंने आपको रिच मिक्सचर के बारे में बताया था। रिच मिक्सचर में क्या होता है कि आपका जो फ्यूल होता है, पेट्रोल, वो आपका ज़्यादा होता है और हवा जो है वो कम होती है। अगर आपकी गाड़ी का रिच मिक्सचर होगा तो भी आपकी गाड़ी बैक फायर करेगी। रिच मिक्सचर की ज़्यादा होने से आपकी गाड़ी कैसे बैक फायर करेगी वो देखते हैं। अगर इधर हवा और पेट्रोल, अगर इधर फ्यूल ज़्यादा होगा, हवा कम होगी, तो जो फ्यूल है वो पूरा बर्न नहीं होगा, आपका फ्यूल पूरा बर्न नहीं होगा, तो जिसकी वजह से आपकी गाड़ी बैक फायर करेगी। स्पार्क प्लग ने शोला मुहैया किया, लेकिन फ्यूल ज़्यादा था, हवा कम थी, तो आपकी गाड़ी जो आपका कंप्रेसर चैम्बर के अंदर एयर फ्यूल मिक्सचर था वो पूरा बर्न नहीं हुआ, जिसकी वजह से आपकी गाड़ी ने बैक फायर कर दिया। 3 नंबर पे है वाल्व टाइमिंग। वाल्व टाइमिंग, अगर आपकी गाड़ी की टाइमिंग ठीक नहीं होगी तो भी आपकी गाड़ी जो है वो मिस फायर करेगी। वो कैसे? जैसे एयर फिल्म मिक्सचर आता है, टाइमिंग के ठीक ना होने से स्पार्क प्लग किसी भी टाइम स्पार्क कर सकता है। अभी एयर फिल्म मिक्सचर इंटेक से अंदर दाखिल हो रहा है कंप्रेसर चैम्बर के अंदर, सिलेंडर के अंदर, तो स्पार्क प्लग ने फायर कर दिया तो आपकी गाड़ी मिस फायर कर देगी, बैक फायर कर देगी, क्योंकि एयर फिल्म मिक्सचर भी इंटर हो रहा था सिलेंडर के अंदर, तो आपके स्पार्क प्लग ने उसी एयर फिल्म मिक्सचर को जो है वो शोला मुहैया किया, वो उधर ही, अभी वाल कंप्लीट बंद नहीं थे हुए, तो आपका जो कंबस्टन हो गया, तो उससे आपकी गाड़ी ने बैक फायर कर दिया। नंबर 4 पे वाल्व लीकेज। अगर हमारे रिंग, जो पिस्टन रिंग होते हैं, उनके ख़राब होने से या उनकी लाइफ ख़त्म हो जाने से, वो कंप्रेशन लीक और चीज़ है, ये वाल्व जो लीक होते हैं ये और चीज़ है। वाल्व लीक होने से भी आपका कंप्रेशन ही वीक होता है, लेकिन वाल्व इस तरह लीक होते हैं कि जब आपका पिस्टन जो है वो बीडीसी से टीडीसी तरफ जा रहा होता है, जब एयर फ्यूल मिक्सचर को वो दोबारा होता है, जो एयर फ्यूल मिक्सचर इसके अंदर आया है, जब आपका पिस्टन बीडीसी से टीडीसी की टॉप की तरफ जा रहा है, एयर फ्यूल मिक्सचर को दबा रहा है, और दोनों वाल्व बंद होने चाहिए। दोनों वाल्व बंद होने का मकसद कि वाल्व बंद होंगे, नीचे से पिस्टन ऊपर की तरफ जाएगा और एयर फ्यूल मिक्सचर को प्रेस कर लेगा, और ऊपर से स्पार्क प्लग जो है वो शोला मुहैया करेगा और हमारा कंप्रेसर चैम्बर के अंदर धमाका हो जाएगा। तो वाल्व जब लीक होंगे, एयर फ्यूल मिक्सचर पिस्टन दबाएगा और इधर से लीक हो जाएगा। जब आपका एयर फ्यूल मिक्सचर लीक हो जाएगा, तो लीक होने से जो इनकी पोर्टें हैं, इंटेक की या एग्जॉस्ट की जो पोर्ट है, उनमें आपका एयर फ्यूल मिक्सचर जो है वो उधर जाके जम जाएगा। जमने के बाद उधर जमता रहेगा, बाद में खुद ही उसकी हीट से एग्जॉस्ट के अंदर कंबस्टन होता रहेगा। एग्जॉस्ट के अंदर जो एयर फ्यूल मिक्सचर जमा होगा वो हीट से ही अंदर ही जल जाएगा, जिसकी वजह से भी आपकी गाड़ी बैक फायर करेगी। इसी तरह रिच मिक्सचर जो होता है, इससे कि इसके रिच मिक्सचर ज़्यादा होता है, इसलिए जो पेट्रोल ज़्यादा होता है, इससे क्या होता है कि ये भी जाके हमारी एग्जॉस्ट पोर्ट के अंदर जम जाता है। ये पूरा बर्न नहीं होता, फ्यूल ज़्यादा होने की वजह से बर्न नहीं होता, तो जब एग्जॉस्ट वाल्व खुलता है तो ये अंदर जाके जम जाता है एग्जॉस्ट पोर्ट के अंदर,
तो जो गर्म गैसेस की वजह से, हीट की वजह से वो एग्जॉस्ट के अंदर ही बर्न हो जाता है, जिसकी वजह से भी गाड़ी जो हमारी बैक फायर अक्सर करती रहती है। तो ये 4 मेन वजूहत थी। इससे ज़्यादा भी हो सकती है। अगर इनसे ज़्यादा आपको पता है, कोई और चीज़ भी हो सकती है, तो आप मुझे लाजमी कमेंट में बता दीजिएगा। उम्मीद करता हूँ कि ये जो चीज़ें थी 4, ये आपको समझ आ गई होगी। बैक फायर जो है वो क्या चीज़ होता है। अगर आपने मिस फायर देखना तो मेरी लास्ट वीडियो में मिस फायर भी आप उसमें जाके देख सकते हैं, उसमें पूरा मिस फायर का बताया गया है। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।